अगर आपको जंग अंदरूनी तनाज़ात या वजह से अपने आबाई मुल्क से फरार होने पर मजबूर किया गया है तो आपको तुर्की में बैन दरखास्त देने का हक हासिल है अगर आपको इंतजामी हिरासत में रखा गया हो तब भी ये सच है इस वीडियो में बताया जाएगा कि आप हिरासत में रहते हुए अपनी दरखास्त कैसे जमा कर सकते हैं इंतजामी हिरासत के तहत बैन अमामी तहफ़ के लिए दरखास्त देते वक्त हु को या तो आपकी दरखास्त पर कार्रवाई करने या डायरेक्टर जनरल ऑफ माइग्रेशन मैनेजमेंट डी को दरखास्त जमा कराने की आपकी ख्वाहिश को फौरी तौर पर बताने की जरूरत होती है अगर आपने पहले बैन अमी तहफ़ की दरखात जमा कराई है तो आपको हुक्म को मुतला करना चाहिए अगर पहली बार दरखास्त दे रहे हैं तो हम तजवीज करते हैं कि आप अपनी दरखास्त जल्द अज जल्द और जहां मुमकिन हो तहरीरी तौर पर जमा कराएं अपनी अहम जाति मालूम जैसे आपका नाम बुनियत कौमियत और तारीख़ पैदाइश को एहतियात से और दुरुस्त तरीके से रिकॉर्ड करना जरूरी है आपको यह भी बताना चाहिए कि आप अपने आबाई मुल्क वापस जाने से क्यों खौफजदा हैं दरखास्त के हर मरहले पर आपको एक मुतरजम तक मुफ्त रसाई हासिल करने का हक है अगर आप तुर्की जबान नहीं बोलते या समझते नहीं हैं या जबानी या तहरीरी मालूम को समझने में दुशारी पेश आती है तो आपको फौरी तौर पर हुकाम को इन मुश्किल से आगाह करना चाहिए बैन अवी तहफ़ के लिए कौन दरखास्त दे सकता है इस बारे में अमूमी मालूम के लिए हमारी वीडियोज तुर्की में बैन अवी तेषन के रजिस्ट्रेशन के तरीक़ेकार से मतलब मालूम देखें याद रखें कि शाम से आने वाले तुर्की में पनाह के ख्वाहिशमंद लोग एक अलीहदा सियासी पनाह के तरीक़ेकार से मशरूत है जिसे आर्जी तहफ़ कहा जाता है मजीद मत के लिए तुर्की में पना गुजीनों के लिए हमारे इंफॉर्मेशन पोर्टल से रुजू करें ये वीडियो मुकम्मल तौर पर मालूमती मकासद के लिए है जिसे गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलिडेरिटी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट्स टर्की के इश्तराक से तैयार की गई है